हेलो फ्रेंड्स। तो जैसा कि बताया था पिछली वीडियो में कि टाइपिंग के लिए आ चुका है लेटर। तो हम लोगों को बस टाइपिंग स्टार्ट करनी है। कैसे क्या करनी है, बिना कोचिंग जाए बिना कुछ जाए अपने घर पर ही, क्योंकि कोचिंग में जाके उतना टाइम भी नहीं दे पाओगे। वहाँ लगाओगे ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटा 2 घंटा, उससे ज़्यादा नहीं। और बता दूं आपको, टाइपिंग 1 घंटे में नहीं कंप्लीट हो पाती। हाँ होगी तो बहुत लंबा टाइम लगेगा। इसलिए कम समय में अपने घर पे टाइपिंग करो और जल्दी सीख जाओ। इसलिए मैं आपको बस एक बहुत बढ़िया तरीका बताने जा रहा हूँ, वो बहुत ही कम रुपयों में। कोई रुपया आपको ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत नहीं। इसलिए मैं आपके लिए ये लाया हूँ एक, ये कीबोर्ड देखिए। ये कीबोर्ड, इसकी कीमत है सिर्फ और सिर्फ 200 रुपये। ये और एकदम स्टैंडर्ड कीबोर्ड है। और हम लोग इससे ही टाइपिंग करेंगे और इससे ही जो भी एग्ज़ाम के लिए उसकी तैयारी करेंगे। क्योंकि आप जानते हो यूट्यूब पे बहुत सारे टीचर हैं और वहाँ एक टीचर मिलेंगे, मान लो मुझे सिखा भी रहे। यूट्यूब बहुत सी वीडियो, बहुत सी टिप्स जैसे भी उसमें मिल जाता है और बहुत अच्छे से सिखाते हैं। ऐप भी हैं, प्ले स्टोर पे आप ऐप भी देख सकते हैं, उससे भी कर सकते हैं। एक कीबोर्ड चाहिए इसके लिए और एक चाहिए हमको OTG। ये OTG आपका जो मोबाइल हो जैसा भी उसके लिए, ठीक है। OTG एक चाहिए, एक कीबोर्ड और आपका अपना फ़ोन। बस ये 2 चीज़ें चाहिए और आप टाइपिंग एकदम परफेक्ट हो जाओ। क्योंकि घर पे आप टाइम दीजिए 2 घंटे 3 घंटे जितना भी। तो कैसे आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है ये सब बता दूंगा मैं अभी। कैसे करना है ये OTG से, और ये रहा कीबोर्ड, इससे कैसे करना है आपको अभी बता रहे हैं। चलो बताते हैं हम। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैं बता रहा हूँ आपको, टाइपिंग के लिए प्ले स्टोर पे बहुत सारे ऐप मिल जाएंगे, पर मैं आपको जो ऐप दिखाने जा रहा हूँ वो बहुत बढ़िया ऐप है। उससे आप टाइपिंग आराम से कर सकते हैं। तो बस वो ही आपको बताने जा रहा हूँ मैं। ये देखिए एक ऐप है, इसका नाम है WPM वर्ड प्रति मिनट। अगर आपको दिख रहा हो, ये देखिए इधर, ये WPM सही से नहीं दिख रहा है आपको, ये बता दूँ मैं। आप उससे देख सकते हैं। ये देखिए ये ऐप है, ऐसा आएगा इंटरफेस इसका। उसमें इससे ही आप कनेक्ट करके, अब आपको मैं कनेक्ट करके दिखा रहा हूँ कैसे क्या चलाना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी से खोल लेते हैं हम। ये कीबोर्ड है आपको जो 200 रुपये में मिल जाएगा, और OTG आपको 30 रुपये में मिल जाएगी। ये मार्केट से कहीं से भी ले लीजिए। और हम OTG इसमें लगाएंगे। OTG लग गई और ये मोबाइल में कनेक्ट करेंगे। आपका जो भी स्विच हो आप उसके हिसाब से OTG ले सकते हैं। और देखिए ये कनेक्ट हो गया, इसमें लाइट होगी ब्लिंक, तो इसे हम कैप्स लॉक और ये नम लॉक ऑफ कर दे रहे हैं। और हम आपको दिखाते हैं कैसे क्या करना है। मेरे पास इसका मोबाइल का स्टैंड भी है, वो भी हम, ये आप मोबाइल का स्टैंड चाहे कुछ भी बोतल के पीछे लगा लें, किसी के पीछे, वो तो सब पर लग जाएगा, पर मैं आपको मोबाइल के स्टैंड पे लगा के दिखा रहा हूँ। ऐसे आपको नहीं समझ में, चलो मैं ऐसे ही दिखा दे रहा हूँ। जैसे मैंने ये ऐप खोला, ऐप खुल गया। अब इसका थोड़ा कम करूँ, ये देखिए ये स्टार्ट कोर्स, इस कोर्स पे क्लिक करेंगे और ये देखिए एक्सरसाइज 4 चल रही है। हम जैसे स्टार्टिंग से एक्सरसाइज शुरू से करनी है, यहाँ से, या तो यहाँ से ही कर दो, यहाँ से भी हो जाएगा, और नहीं तो ये सब इसमें ऐप में सब कुछ दिखाई देता है, सब कुछ बता। और बहुत सारे ऐप हैं, आप और भी ऐप पे टाइपिंग दे सकते हैं, सीख सकते हैं स्टार्टिंग से। बिगनर, जैसे बिगनर जो होता है ना, बिगनर बिल्कुल कुछ नहीं जानता है, उसके लिए भी इसमें 3 जैसे 282 हैं एक्सरसाइज। आपको ये सभी करनी, इतनी कर ली तो आप समझ लो 35+ टाइपिंग कर दोगे। चलो यही मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे इसमें ये देखिए, अभी आपको इसमें दिख नहीं रहा, ये देखिए ये कॉलन है, इसमें देखिए ये कॉलन, ये देखिए ये वाला है। तो हम रखते कैसे, ये तो पता ही सबको, ऐसे करके जैसे, वो तो आपको सब यूट्यूब पे सीखने को मिल जाएगा। ये मतलब आप किसी भी या ऐप से देख लीजिए उसमें बस आपको। और इसमें मेन बात है, इसमें आवाज़ आती है ऐप में, जैसे भी LKJ स्पेस FDSA स्पेस, ऐसे करके आप यूज कर सकते हैं। और इससे ही एक एक करके एक्सरसाइज आगे बढ़ती जाएगी, और ऐसी बहुत सी एक्सरसाइज आएंगी और आपको पूरा सिखा देंगे, ये समझ लो आप इससे। और जहाँ पे गलती होगी रेड डॉट हो जाएगा ऐसे, ठीक है। तो आपको बस सीखना है, ये पूरी करनी है और बहुत बढ़िया तरीके से आप सीख जाओगे। ये इतनी सी वीडियो आपके लिए मैं बनाया हूँ, अच्छी लगे तो बताना। और
इससे आप प्रैक्टिस कीजिए कम से कम 2 घंटे। और बहुत से ऐप हैं, मैंने तो एक ऐप बता दिया ये, और भी ऐप हैं जिनसे आप अच्छे से टाइपिंग कर सकते हो कनेक्ट करके, ठीक है। बहुत से ऐसे ऐप हैं, आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर, जो अच्छा लगे वो रखिए। ऑनलाइन ऑफलाइन बहुत सारे हैं, आप साइट पे भी जाके कर सकते हैं। ये ऐप मैंने आपको बता ही दिया, ये ऐप देख लीजिए। और ना मिले अगर ये ऐप प्ले स्टोर पे, तो मैं इसे उसमें लिंक कर दूंगा कमेंट में, आप बताना अगर ना मिले तो। और बस 200 रुपये में आप टाइपिंग सीख जाएँ, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, कहीं भी, कोई भी कोचिंग, कोई भी सब, कहीं नहीं। बस आप यूट्यूब पे डालिए कैसे हाउ टू टाइपिंग टिप्स, और बहुत से टिप्स और ट्रिक्स डले हैं यूट्यूब पे, बहुत से लाखों सर बताते हैं यार, वहाँ से सीख लो और कर लो अपनी तैयारी एकदम फास्ट। ठीक है फ्रेंड्स, बाय।